हेलो फ्रेंड्स, आज की कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट जर्नी में पेशेंट आए थे सीवियर सियाटिक पेन लेके। चलना भी बहुत डिफ़िकल्ट था पेन की वजह से, लंगड़ा के चल रहे थे, लास्ट 1 मंथ से सफ़र कर रहे थे। हमने इनका असेसमेंट शुरू किया लेग लेंथ टेस्ट से, साथ ही साथ हमने इनका मसल पाल्पेशन भी किया। मसल पाल्पेशन में लोअर बैक में बहुत ज़्यादा इनका स्पैज़म था और ग्लूट्स भी बहुत ज़्यादा टाइट थी। एसएलआर टेस्ट भी पॉजिटिव था इनका। इनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया रोबोटिक डीकम्प्रेशन थेरेपी से और साथ ही साथ कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट भी इनका इनिशिएट किया गया। करो, पेट रिलैक्स करो, झाबला दिया अभी तो लगाना है। आफ्टर ट्रीटमेंट इनका पेन काफ़ी हद तक कम हो गया था। साथ ही साथ चलने में आप फ़र्क देख सकते हैं। पहले लंगड़ा के चल रहे थे, अभी काफ़ी सीधा होके चल रहे हैं, कोई लंगड़ापन नहीं है। आइए सुनते हैं पेशेंट रिव्यू। मैं आज प्रथम আহিছোঁ ইয়ালৈ। আহোঁতে মই ভালকৈ খোজেই কাঢ়িব পৰা নাই, দুপিয়াই দুপিয়াই আহিছিলোঁ। এতিয়া খোজকাঢ়োঁতে মোৰ ইমান অসুবিধা হোৱা নাই, আগতকৈ মই বহুতখিনি ভাল পাইছোঁ।